दोस्तों क्या होगा अगर कोई डकार देते देते गाने की कोशिश करे। मैं आपको कुछ गा के सुनाता हूं, आप गेस करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कि आपको यह गाना किस सिंगर की तरह लग रहा है। मेरे रंगों में रंगने वाली परी, ओया परियों की रानी या हो मेरी प्रेम कहानी। मेरे सवालों का जवाब दो, दो ना।